नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों फिर से आज एक बहुत ही अच्छा ट्रिक बताने वाले हैं आपको। आप अगर बोया का माइक इस प्रकार लिए होंगे, देख सकते हैं दोस्तों। देखिए इस प्रकार जो बोया बाय वन माइक का नाम है दोस्तों। तो इसको अगर आप परचेज कीजिएगा तो इसको कई बार क्या होता है ना कि बहुत सारे बिगिनर नए नए यूट्यूबर तो उसमें मोबाइल फ़ोन में लगा के और क्या करता है कि डायरेक्ट हेलो हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माय चैनल इस तरह बोलने लगता है। तो उसका आवाज़ काफ़ी रिकॉर्डिंग होने के बाद भी आवाज़ नहीं आता है। तो उसका क्या सेटिंग है वो सेटिंग में बताऊँगा। यदि आप बोया का माइक इस प्रकार परचेज करते हैं तो ये माइक को अपने स्मार्टफोन में किस प्रकार सेटिंग किया जाता है, उसका 2-3 सेटिंग होता है दोस्तों। तो मैं आज इस वीडियो में वही सेटिंग बताऊंगा। वो सेटिंग ऑन करने के बाद आपको ये बोया माइक आपका मोबाइल में ही काम करने लगेगा, बड़े बड़े कैमरा की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों तो आइए चलते हैं। सबसे पहले हम इसके लिए कौन सा ऐप का आवश्यकता पड़ेगा दोस्तों। जी हाँ, आपको इस सेटिंग करने के लिए आपको एक ऐप का आवश्यकता पड़ता है, ठीक। उसी ऐप का नाम है ओपन कैमरा ऐप। तो आइए सबसे पहले इंस्टॉल कर लेते हैं। मेरा तो इंस्टॉल है, आप इंस्टॉल कर दीजिएगा। पहले आपको एक प्ले स्टोर में एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। प्ले स्टोर में हम लोग आते हैं, प्ले स्टोर को ओपन करते हैं। उसके बाद सर्च बार में, यहाँ सर्च बार है, इसको ओपन करना है। यहाँ यहाँ इस सर्च बार में लिखना है ओपन कैमरा लिखना है, इंस्टॉल करना है। दोस्तों सबसे पहले जो है माइक सेटिंग कर लीजिएगा, है ना, अपना स्मार्टफोन में। उसके बाद आप ओपन कैमरा ओपन करें, ठीक ना। तो ओपन कैमरा यहाँ नज़र आ रहा है दोस्तों, सिंपल सा आप देख सकते हैं। यहाँ ओपन कैमरा नज़र आ रहा है, इसमें हम क्लिक कर लेते हैं, है ना। उसके बाद ओपन करने के बाद देखिए, ओपन करने के बाद इस प्रकार नज़र आ रहा है आपको। कैमरा का ऊपर में देखिएगा सेटिंग का नज़र आ रहा है दोस्तों, ठीक है। देखिए यहाँ जो है सेटिंग का नज़र आ रहा है, ठीक है। इसी सेटिंग में हमें क्या करना है, क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो चलते हैं, क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद इस प्रकार आपको नज़ारा देखने को मिलेगा दोस्तों। तो इसमें से आपको वीडियो सेटिंग नज़र आ रहा है। देखिए वीडियो सेटिंग में क्लिक कर लेना होगा, ओके। तो सबसे पहले वीडियो सेटिंग में क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा ऊपर आना है, ठीक। ऑडियो सेटिंग मिलेगा, ऑडियो सोर्स मिलेगा। तो देखिए ऑडियो रिकॉर्डिंग के पीछे देखिए यहाँ ऑडियो सोर्स नज़र आ रहा है ना, यहाँ ऑडियो सोर्स नज़र आ रहा है, ठीक है। ऑडियो सोर्स में हमें क्या करना है, क्लिक करना है, ओके। तो चलिए ऑडियो सोर्स में क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ जो सेटिंग है इसको देखिएगा। अभी सेटिंग हम हालांकि क्या हुआ है मेरा, लेकिन आप कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए आपको इसमें सेटिंग करना है, एक्सटर्नल माइक लिखा हुआ ना, हाँ। और ऑटोमेटिक इसमें कीजिएगा तो उसके बाद सेटिंग होगा। मेरा पहले किस में था, पहले इसमें था, लेकिन अभी सेटिंग किस में करना है, आपको सेटिंग इसमें करना है, ठीक है। एक्सटर्नल जो लिखा हुआ ना, इसमें ऑन कर देना है, ठीक है। इसी में आपको ऑन करने के बाद आपको माइक का जो है वो सेटिंग हो जाएगा ऑटोमेटिक। उसके बाद आपका आवाज़ आने लगेगा माइक में, ठीक है। तो इसी में आपको सेटिंग कर देना है। उसके बाद और इसमें बैक चले जाना है, ठीक है। बैक चला जाना है, हो गया। उसके बाद और एक सेटिंग है, ठीक है। उसके बाद एक और सेटिंग है, देखिए थोड़ा सा फिर से पीछे चले जाते हैं। देखिए ये ओपन कैमरा है, एक बार फिर से एक सेटिंग हो गया। दूसरा सेटिंग के लिए आपको फिर से ओपन कैमरा हम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद सेटिंग में चले जाते हैं फिर से दोस्तों, यहाँ पे सेटिंग में चले जाते हैं, है ना। चलिए सेटिंग में हम ओपन कर लेते हैं। उसके बाद एक और सेटिंग है, लास्ट सेटिंग, है ना। तो यहाँ लिखा हुआ कैमरा रिव्यू, देखिए लिखा हुआ है ना, ये लिखा हुआ कैमरा रिव्यू, ठीक है। यहाँ आना है, ठीक है आपको, ठीक है। तो आपको सिंपल सा इसमें क्लिक करने का है। उसके बाद इसमें से ऊपर कीजिएगा, ठीक है। ऊपर पूरा कीजिए, ऊपर कीजिए, ऊपर कीजिए। ऊपर करने के बाद देखिए, ऊपर करने के बाद एक सेटिंग आपको नज़र आ रहा है। देखिए यहाँ जो है ये इसी में आपको ओके कर देना है, यहाँ पे ओके कर देना है। क्या लिखा हुआ दोस्तों, देख लेते हैं एक बार। यहाँ लिखा हुआ है ऑडियो साव ऑडियो लेवल मीटर, ठीक है। तो इसमें हमको क्लिक कर ऑन कर देना है, ठीक है। और कुछ नहीं करना। चलिए ये मेरा ऑन है पहले से, आपको ऑन कर देना है इसी को। उसके बाद सेटिंग हो गया पूर्ण रूप से सेटिंग हो गया, टेंशन नहीं है। इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।